गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। एक मोबाइल में जो अभी मार्केट में नया आया है वन प्लस का नोट CE2, उसमें वॉल्यूम बहुत लोगों को ये प्रॉब्लम फेस हो रही है। बहुत लोगों का वीडियो देखते हुए, गाने सुनते हुए वॉल्यूम कम हो रहा है। उसके रिलेटेड मैं इस वीडियो को आपके लिए लेकर आया हूँ। बहुत लोग फेस कर रहे हैं इस प्रॉब्लम को। तो देखने में ये आया है, पहले तो आप सभी मेरा चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं। नोट CE2 में जो ये प्रॉब्लम है उसको दूर करने के लिए एक सादा सा सिंपल सा एक ऐप है, उसको आपको ऑफ कर देना है। एक ऐप है, उसका नाम है डिजिटल वेवलिंक। उस पर साइन होगा लीफ टाइप का, लीफ जैसे पत्ती होती है, लीफ टाइप का, हाँ उस पर साइन होगा। उसको देखना है आपको। वैसे आपको स्क्रीन पर नज़र नहीं आएगा वो ऐप। आप सेटिंग में जाके ऐप्स सर्च करोगे तो वहाँ पे सर्च ऐप में आपको दिखाई देगा। जब आप खोजोगे उसमें तो उसको परमिशन को अलाउ नहीं करना है, ऑफ कर देना वहाँ से, या डिलीट भी नहीं करना। वो ऐप काम का भी है, ठीक है। तो आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। नमस्ते, गुड मॉर्निंग।